So I hope the screen is visible. You can see the 8086 internal architect. Please wait for a few minutes because lot many students are there. I have to admit them all. Wait for a few seconds. I request you again, those who are coming late, I request you please join on time. At least, matlab, chalo, theek hai, northeast pe lecture shuru hai. कभी दो तीन मिनट ऊपर नीचे होना ठीक है, 9:35 तक ज्वाइन कर लो यार, इससे ज़्यादा लेट मत किया करो। अब ये बहुत सारे लोग जो है ना एडमिट करने में बहुत टाइम लग जा रहा है ऐसे। एक बात और बिफोर वी स्टार्ट, जो जेएमआई ईटीआई वाले बच्चे हैं वो अभी अपनी अटेंडेंस जो है ना वो मार्क नहीं करेंगे, तो एट द एंड ऑफ द क्लास ओनली जेएमआईटी स्टूडेंट्स विल मार्क देयर अटेंडेंस। वंस दे विल मार्क देयर अटेंडेंस देन यू स्टार्ट मार्किंग योर अटेंडेंस। जब जेएमआईटी के रोल नंबर खत्म हो जाएंगे उसके बाद आप ईटीआई वाला शुरू करना, पैर बीच में मत करना, अदरवाइज योर रोल नंबर विल नेक्स्ट। आई टेल यू कि कब आपको ईटीआई को कब मार्क करनी है अपनी अटेंडेंस। So let us start. Abhi jo late aayega, I'll not going to admit because okay. So let us rewind the things what we did up till now. So just a second. So last time we covered this topic, that is the internal architect, 8086 internal architect. I hope you can see the screen. Please respond whether you can see the screen. Our screen is visible now. Yes, sir. Yes, sir. Okay, fine. Thank you. So last time we have covered this thing. I hope you remember this. The architect part. There were two units. One was and there were three operations which were. Operations, that was first one was fetching of the instruction, second one was decoding of the instruction, and third one was execution of the instruction. How these three operations were performed in this microprocessor, last time we have discussed all these things, and we have also covered the all these parts. You can say the bus part, the memory part, the register part, the register pair part, then queue, then control system, and the bottom the temporary register part. So we have covered these things in the last lecture. So we'll be finishing our architect part today. So almost 80% we have covered. So few things will repeat in today's lecture, but we'll cover all these things in detail. What is ES, what is CS, what is SS, what does this mean, that AH, AL, SP, BP. So we'll be covering all these things. So मैं एक बात फिर से बताना चाह रहा हूँ कि जो अभी तक हमने खत्म किया है, that is the main architect, कि how the things are working inside a microprocessor when you give him instruction and it executes that instruction. So how the things will work, let me remind you कि सबसे पहले आप एक instruction जो है उस instruction का address fetch करते हो, address fetch memory से होता है, वो address जैसे ही fetch होता है it comes to the वो एड्रेस पे जो भी डाटा या इंस्ट्रक्शन होती है थ्रू डाटा बस इट कम्स टू द क्यू, क्यू से देन इट गोज टू द कंट्रोल सिस्टम, कंट्रोल सिस्टम विल टेल कि क्या कहते हैं इसमें क्या है, इंस्ट्रक्शन है या डाटा है, फिर इट इधर इट विल गो टू दिस साइड, टेम्परेरी रजिस्टर्स में स्टोर हो जाएगा और इट विल गो टू दिस साइड,
जो भी अगर मैथमेटिकल या लॉजिकल ऑपरेशन होगा वो एग्जीक्यूट होकर रिजल्ट फिर से यहाँ पर स्टोर हो जाएगा. सो फ्लैग्स विल रिफ्लेक्ट द स्टेटस, व्हाट इज द स्टेटस ऑफ द रिजल्ट विच वॉज देयर आफ्टर दिस ऑपरेशन. सिमिलरली देयर इज अ सिमिलर काइंड ऑफ ऑपरेशन ऑफ ऑपरेंड्स. सो वील डिस्कस ऑल दीज थिंग्स इन डिटेल. सो दिस इज द ब्रीफ recap of the lecture what we did in the previous lecture. Okay, so just a second. I request you, please don't be late in the class. It's very difficult to change the screens and to admit you all, those who are coming late. Aaj main admit kar raha hu, next time if you'll be late, I told you ki jo lecture ka time hai that is 9:30. chalo theek hai, 5 minute ka wo le lo aap 9:35 tak, lekin sabhi log admit ya apna class join kar lo. It's because it's very difficult ki aap bar bar screen change kare aur admit kare. It creates lot of disturbance. Okay, so anyhow, let's move further. So these are the things which we discussed in the previous lecture. I hope abhi sabko yaad aa gaya hoga. So moving further, so इंटरनल आर्किटेक्ट में जो हमने आई टोल्ड यू कि कुछ चीजें रिपीट होंगी. सो 8086 हैज टू ब्लॉक्स, BIU, EU. वी हैव डिस्कस्ड द BIU हैंडल्स द ट्रांजैक्शंस ऑफ द डेटा एंड एड्रेसेस ऑन द बसेस फॉर EU. ठीक है, यही काम करता था BIU कि क्या करता था, आपका जितना भी डेटा था उसको, डेटा या इंस्ट्रक्शन उसको फेच करता था और एड्रेसेस कैलकुलेट करता था. वो सारे के सारे डेटा एड्रेसेस किसके लिए वो कैलकुलेट करता था, फॉर एग्जीक्यूशन यूनिट. BIU perform all the operations such as instruction fetching, reading, writing, operands for memory and calculating the address of the memory operands. The instruction bytes are transferred to the instruction queue. Okay, EU executes the instruction from instruction byte queue. Okay, BIU contains instruction queue, segment registers, instruction pointers, instruction address adder. I hope you can recall all these things which I am right now reading. So EIU contains a control circuit, instruction decoder, ALU, pointer and index registers and flag registers. तो ये सब चीजें अब आपके माइंड में रिकैप हो जानी चाहिए कि हमने ये पिछले लेक्चर में जो डिस्कस किया था. देन नेक्स्ट इज एग्जीक्यूशन यूनिट. एग्जीक्यूशन यूनिट एज यू ऑल आर नाउ अवेयर दैट इट डिकोड्स द इंस्ट्रक्शंस फेच्ड बाय BIU. It generates the control signal, then executes the instructions. The main parts are control circuitry, instruction decoder, and ALU. So now let us come to this section. ये जो आपने यहाँ पर देखा, ये AHAL, BHBL, CHCL. I hope you can see the screen. तो architect part में ये जो registers थे, जिनको मैंने कहा था कि ये temporary registers हैं. Temporary registers मतलब जिसमें आपका जो भी आप डेटा, लेट अस से वेरिएबल जिसको आप कहते हैं, आप एक वेरिएबल डिफाइन करते हैं प्रोग्राम में, तो प्रोग्राम को जब आप बंद कर देते हैं तो वो वेरिएबल का कोई मतलब नहीं रह जाता. तो जब तक वो प्रोग्राम ओपन है तब तक वो वेरिएबल एग्जिस्ट करता है. सो सिमिलरली दीज आर काइंड ऑफ वेरिएबल्स. अगर मैं आप लोगों की लैंग्वेज में आपको थोड़ा समझाना चाहूँ तो दीज आर वेरिएबल्स. तो लेट अस सी कि इनका वर्किंग क्या है, कैसे ये काम करते हैं. तो दीज आर बेसिकली इन 8086 या माइक्रो प्रोसेसर की जब हम बात करते हैं तो हम इनको बोलते हैं रजिस्टर. ओके, सो रजिस्टर्स. तो हमारे पास जो चार जो हमें रजिस्टर दिए हुए हैं, जनरल पर्पस रजिस्टर, या जिसको आप अपनी लैंग्वेज में इनको टेम्परेरी वेरिएबल्स बोलते हैं, या इसको हम माइक्रो प्रोसेसर की लैंग्वेज में बोलते हैं जनरल पर्पस रजिस्टर. आई होप नाम से इसका सिग्निफिकेंस क्लियर होता है. जनरल पर्पस रजिस्टर, कोई भी हमको काम करना है तो लेट अस से ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, डाटा मूव करना है, मेमोरी से डाटा कॉल करना है और सिर्फ डाटा को मूव करना है, तो ऑल दीज रजिस्टर्स या मैं अगेन ऑल दीज वेरिएबल्स विल हेल्प. सो द देयर आर फोर टाइप्स ऑफ जनरल पर्पस रजिस्टर. वन इज AX, देन BX, देन CX एंड DX. यूजर को ये पूरी फ्रीडम है कि वो चारों में से कोई भी रजिस्टर्स यूज कर सकता है. नाउ AX इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स एज यू कैन सी इन योर आर्किटेक्ट. वन इज AH एंड अदर वन इज AL. सिमिलरली फॉर BH, BL. सो आई टोल्ड यू व्हेन वी वर डिस्कसिंग दिस आर्किटेक्ट कि जितने भी रजिस्टर हैं सारे के सारे रजिस्टर 16 बिट्स के हैं, बट
ये जो फोर जनरल पर्पस रजिस्टर हमें दिए हुए हैं, अगेन ये 16 बिट के हैं, लेकिन इनको हमने दो सेक्शंस में डिवाइड किया हुआ है, 8 बिट और 8 बिट, अपर 8 बिट्स एंड लोअर 8 बिट्स, जिसको हम कह सकते हैं मोस्ट सिग्निफिकेंट डेटा एंड द लीस्ट सिग्निफिकेंट डेटा। द पर्पस ऑफ डूइंग दिस थिंग इज की लेटर से कि हमारे पास एक छोटा नंबर है, अगर मैं सिर्फ लेटर से की एडिशन की बात करूं, हमारे पास दो छोटे छोटे नंबर है 8 बिट्स के, तो आई कैन यूज AH and AL, I can use AL and BL. So this is how I got the freedom of using number of variables. अगर मेरे पास 16 के हैं तो I'll use this complete AX. AH और AL के combination को AX बोलते हैं, similarly BX बोलते हैं. तो जब भी हम coding में use करेंगे, अगर we are handling 16 bit of data, we'll be using this variable AX. And if we'll be handling like 8 bit of data, we'll be using either AL or AH or BH or BL similarly. This is how we'll proceed. Now, A register is called as the accumulator register. I told you in the previous lecture, what is the meaning of accumulator? Yeah, what do you understand by this term accumulate? Accumulate is collection. Okay, you are accumulating something. So whatever, why this register is called as the accumulator? Because whatever the operation, yeah, whatever the what you say, the command of arithmetical or logical instruction you will give to the microprocessor, the all the results will be stored by default, will be stored to the A register. Okay, so just jaise aapne kuch data move karna hai, to aap normally jo data ki movement hai, ya let us say ki aapne do number add kiye, aapne ek number store kiya A mein aur ek number store kiya B mein, तो जो रिजल्ट है, लेट अस से कि आपने कहा ए में है दो, बी है में बी में है तीन, तो रिजल्ट विल बी 2+3, तो वेयर दैट रिजल्ट विल बी स्टोर्ड इन माइक्रो प्रोसेसर, दैट रिजल्ट्स ऑलवेज स्टोर्ड इन द एक्यूमुलेटर, सो हियर ए रिप्रेजेंट्स दैट एक्यूमुलेटर, सो द रिजल्ट विल बी देयर इन एक्यूमुलेटर। अगर वो 8 बिट का है तो ए एल या ए एच ए एल में जाएगा, और अगर वो 16 बिट का है तो ए एक्स में जाएगा, ए एच और ए एल वो दोनों यूज करेगा। ओके, आई होप इट इज क्लियर। Similarly, B register is called as the base register. So you can use this register as a as just like you use variables. Similarly, you can use CX and DX. D and C are called as count and data. Why there are different names? Because in many operations, when you use like agar aapko koi counter lagana hai ya kuch increment decrement karna hai, then you can use the ye C and CH and CL. सिमिलरली जब आपको कुछ डेटा हैंडल करना है, डेटा मूवमेंट करना है, तो यू कैन यूज डी एच एंड डी एल, अदरवाइज इट इज अ फ्रीडम। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको सिर्फ यही यूज करना है, अदरवाइज इट्स अ फ्रीडम। यू कैन ऑल्सो यूज, अगर आपका छोटा सा ही कोड है जिसमें आपको काउंटिंग नहीं करनी, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट नहीं लगाना, तो यू कैन यूज एनी ऑफ द रजिस्टर्स विच आर गिवन। बट अगर कुछ ऐसा है जिसमें आपको काउंट भी करना है, डेटा भी है, आपको रिजल्ट भी अपना स्टोर रखना है, so you can use, this is the pattern which is provided for to the user how you can use these registers. Okay, so I hope I am clear up till now. Any doubts up till now? Okay, so moving further, next are two different types of register, that is pointer and index. Pointer and index. So a pointer, there are two types of pointer, one is stack pointer, one is base pointer, and there are again two types of indexes, that is source index and destination index. So first of all, let us understand pointer, and pointer mein bhi sabse pehle hum samajhne ki koshish karte hain stack pointer. So I told you in the previous lecture there are two types of memory, you can say there are एक है अगर हम उसका इन और आउट के बेसिस पे क्लासिफिकेशन करें तो देयर आर टू टाइप्स ऑफ मेमोरी, देयर आर टू टाइप्स ऑफ सेगमेंट्स, वन इज स्टैक जिसको हम बोलते हैं एंड वन इज क्यू। तो व्हाट वाज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू, स्टैक इज समथिंग कि इट इज समथिंग लाइक द बॉक्स कि जिसमें आप कुछ डालते जा रहे हो, तो द वट एवर यू विल पुट इन दैट पर्टिकुलर बॉक्स, तो जो सबसे ऊपर होगा वो सबसे पहले बाहर आएगा, तो इट इज कॉल्ड एज, इसको इसको इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कि लास्ट इन फर्स्ट आउट। ओके, और क्यू इज समथिंग जो सबसे पहले बॉक्स में जाएगा और वो नीचे की तरफ से बाहर निकल आएगा, सिर्फ आपको समझाने के लिए ये बात बोल रहा हूँ मैं। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं फर्स्ट इन फर्स्ट आउट एंड लास्ट इन फर्स्ट आउट, दैट इज स्टैक।
first in, first out, that is queue. So the stack pointer is something which you in which this SP represents the location of that particular stack. हमारे पास एक ऊपर stack segment है, नीचे है stack pointer. तो अभी हमने ऊपर जो डिस्कस किया था, दो तरह का सेगमेंट डिस्कस किया था. One was your DS, that is called as data segment, and second one was your CS, which was called as code segment. So there were two other pointers were segments were there. One was your stack segment and another one was your ES, that was extra segment. So here in SP, stack pointer will represent, just a second, lot of students are waiting. तो स्टैक पॉइंटर जो है, इसका क्या पर्पस है? इट विल हैंडल दैट पर्टिकुलर लोकेशन जो आपका सेगमेंट में होगा. सेगमेंट इज अ बिग थिंग. सेगमेंट मतलब हमने क्या किया कि लेट अस से कि हमारी मेमोरी है 1 MB की जो हमने बात की, तो उसको हमने लेट अस से 4 सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया. लेकिन यहाँ पर क्या है, ये 16 बिट का ही है, ठीक है. इसका जो रजिस्टर का साइज है, दैट इज ऑफ 16 बिट्स, ठीक है, एक वर्ड का साइज है. वहां पर जो हम सेगमेंट की बात करें, लेट अस से कि हमने सेगमेंट जो है आपका वो हमने 4 पार्ट्स में डिवाइड करा हुआ है अपनी मेमोरी का, ठीक है. एक जो सेगमेंट है वो रिप्रेजेंट कर रहा है, दैट इज स्टैक. एक सेगमेंट रिप्रेजेंट कर रहा है आपका लेट अस से कि एक्स्ट्रा मेमोरी, एक में जहां पर इंस्ट्रक्शंस पड़ी हैं सारी, और एक जो आपको अलॉट कर दी गई है जहां पर सिर्फ डेटा पड़ा है. तो दिस स्टैक पॉइंटर इज रिप्रेजेंटिंग, this will help in representing that particular location which was which you are presently using in your code, the stack location. Okay, similarly for base location, it will handle the base location, matlab jo aapka data jo aap handle karna cha rahe ho us particular data ka location, it will handle that particular location which is called as the base location ya base pointer. Similarly, there are two indexes. One is source index and one is data index. As the name says, if something you are fetching from the memory and you are moving that particular data from one location to another location, so all these things will be handled by these two registers, which are called as source and destination. Kahan se kahan? Okay. So again I told you ki kya kehte hain jo registers hain wo aapke is tarah se divided hain. So ax word multiply, why the thing is called as word multiply, because ax jo hai aapka wo kitne bit ka hai, 16 bit ka hai. Okay, so you can do all these operations if you will use ax, because the size of ax is 16 bits. So 16 bit represents the word. So there, if there are two numbers of 16 bits, so you can use AX, BX, something like that. So AX or BX mein aap wo data store karke multiply kar sakte ho. So AX is used for the word multiplication, word divide, word input output. Matlab jo bhi data 16 bit ka hai, AX can handle that. Similarly, AL and AH, again, iska bilkul half ho jayega. It's byte multiply, byte divide, byte input output. Decimal arithmetic will start. We'll do all these things in the coding part, ki decimal arithmetic kya hai. I hope naam se thoda sa pata lag gaya hoga aapko ki jahan par number, let us say ki decimal number hai, so all these things AL can handle. But AH, again, byte multiply, aap jo 8 bit ka number hai, wo aap apna AH aur AL kahin par bhi store kar sakte ho, theek hai, byte divide. But jo aapka decimal part hai, wo sirf aapka AL mein rahega, kyunki obviously jo uska higher version hai, मोस्ट सिग्निफिकेंट पार्ट है वो कहाँ रहेगा, ए एच में. सिमिलरली देन बी एक्स स्टोर द एड्रेस इंफॉर्मेशन, सी एक्स स्ट्रिंग ऑपरेशन लूप्स. तो ऐसा नहीं है, मैं अगेन आई एम टेलिंग यू कि ऑल दीज आर वेरिएबल्स, ऑल दीज आर रजिस्टर्स, जनरल पर्पज रजिस्टर्स, यू कैन यूज देम एज पर योर कन्वीनियंस और एज पर द कोडिंग. बट इफ दीज काइंड ऑफ ऑपरेशन आर इन्वॉल्व, सो इट इज let us say कि कोई string operation है, तो because आपको result कहाँ store करना है, AX में.
So it is suggested that you do all these kinds of operation in CX. ठीक है, आपको आपको वेरिएबल शिफ्ट करना है, रोटेट करना है, तो यू यूज CL. जबकि ऐसा नहीं है, यू कैन ऑल्सो यूज अनदर रजिस्टर्स ऑल्सो. सो बट दीज आर द स्टैंडर्ड लेट अस से की थिंग्स विच आर प्रोवाइडेड इन द माइक्रो प्रोसेसर. सिमिलरली DX, अगेन वर्ड मल्टीप्लाई. सी यू कैन सी द वर्ड मल्टीप्लाई इज ऑल्सो देयर, वर्ड मल्टीप्लाई इज ऑल्सो देयर, वर्ड डिवाइड. सो ऑल दीज थिंग्स आर इंटरमिक्स एंड जस्ट फॉर द सेक ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन ऑल दीज थिंग्स आर मैंशन ऑन द स्लाइड. But again, I'm telling you, keep this thing in mind that you can use all these registers. Only the thing is, your A will store the results. So that's why it is called as the accumulator. Most of the string operations, बस ये दो चीजें याद रखो. Most of the string operations or loop you will use with this CX. क्योंकि मैंने क्या बोला था, CX में earlier मैंने आपको यहाँ पर क्या दिखाया था, CX is used for the count. So जब भी आप increment decrement operations आप लगाओगे, so you will use this or increment decrement operations कहाँ लगते हैं, जब loops की बात करते हैं, तो you will use this that increment or decrement in CX या in CL or CH. okay, fine. so moving further, pointer and index registers, you have we have already discussed this. that is stack pointer used, मैंने आपको बताया था, it is used with stack segment to access the stack segment. ठीक है, similarly बेस पॉइंटर, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस थिंग. सो ऑल दीज थिंग्स वी हैव जस्ट नाउ डिस्कस्ड. नेक्स्ट इज योर एग्जीक्यूशन यूनिट. नाउ दिस इज द इम्पॉर्टेंट टॉपिक, दैट इज द फ्लैग रजिस्टर. आई टोल्ड यू व्हेन वी वर डिस्कसिंग द आर्किटेक्ट पार्ट कि जो भी आपका ऑपरेशन होगा आर्किटेक्ट में, सॉरी अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट में, चाहे वो अर्थमेटिकल ऑपरेशन हो, लॉजिकल ऑपरेशन हो, उसका जो भी रिजल्ट है वो फ्लैग में रिप्रेजेंट होगा. ठीक है, तो हमारे पास जो फ्लैग रजिस्टर है वो 16 बिट का फ्लैग रजिस्टर है. ठीक है, उसमें आपने देखा है आर्किटेक्ट में, अगर मैं आपको फिर से बैक जाकर दिखाऊं, यू कैन सी इफ द स्क्रीन इज अपडेटेड विद यू, यू कैन सी द फ्लैग रजिस्टर इज ऑफ 16 बिट्स ऑपरेंड्स के नीचे. द पर्पस ऑफ फ्लैग इज कि ठीक है, जो भी अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट से आपका आउटपुट आया है, उस आउटपुट का स्टेटस क्या है. तो फ्लैग इन अ सिंगल वर्ड, इफ आई ट्राई टू डिफाइन फ्लैग, फ्लैग रिप्रेजेंट्स द स्टेटस ऑफ द रिजल्ट. ओके, स्टेटस ऑफ द रिजल्ट. अब रिजल्ट कुछ भी हो सकता है. लेट अस से कि आपने कुछ नंबर ऐड किए, आपका कैरी आ गया, आपने कोई नंबर सबट्रैक्ट किए, आपका बोरो आ गया. तो पता लगना चाहिए ना कैरी आ रहा है, बोरो आ रहा है, या लेट अस से कि आपके सारे नंबर इवन है, तो फ्लैग में कुछ ऐसा स्टेटस आता रहे कि हाँ इवन है, इवन पैरिटी है, ऑड पैरिटी है. ठीक है, तो दिस इज द फंक्शन ऑफ फ्लैग. सो लेट अस डिस्कस ऑल दीज थिंग्स इन डिटेल. सो देयर आर 16 बिट्स, मतलब 16 फ्लैग्स व्हिच आर प्रोवाइडेड इन 8086 माइक्रो प्रोसेसर, जिसमें से 9 एक्टिव फ्लैग है, 9 एक्टिव फ्लैग है. ठीक है, तो बाकी सब जो है अनयूज्ड है. ठीक है, 16 बिट में से 9 एक्टिव फ्लैग हैं, बाकी सब अनयूज्ड हैं. तो अनयूज्ड कौन कौन से हैं, टॉप चार, देन दिस वन एंड दिस वन एंड दिस वन. ओके, सो 16 बिट में से 7 अनयूज्ड हैं, वो फ्यूचर के लिए खाली छोड़े गए थे. ठीक है, तो जस्ट यू हैव टू रिमेंबर दीज यू फ्लैग्स विच आर एक्टिव फ्लैग्स. सो अब फ्लैग्स को भी आगे दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है. वन इज 6 flags indicate some conditions, जिसको हम status flag बोलते हैं, और 3 flag जो हैं आपके control flag हैं. अभी हम discuss करेंगे कि क्या कौन कौन से control flag हैं, कौन कौन से status flag हैं, या आप खुद ही बता दोगे मुझे अभी, जब जैसे जैसे हम discuss करेंगे. तो सबसे पहला flag है CF, then CF is carry flag, मतलब अगर कुछ carry आ रहा है, ठीक है, तो it will enable, ठीक है, enable itself carry, it will go. अगर ये इसका by default 0 है तो इसमें 1 आ जाएगा automatically. okay, carry का मतलब क्या है कि एक 1 आ गया extra, तो carry इसमें 1, वो carry इसमें आ जाएगा, carry flag में. then next, second one is unused, third one is parity. तो parity मतलब ये बताएगा कि parity even है या odd है. ठीक है, then again there is a unused flag. then next is auxiliary. so auxiliary is AC basically, it's a auxiliary carry flag.
तो लेट अस से कि हम ऐड कर रहे हैं, लेट मी गिव यू एन एग्जांपल, सपोज हम ऐड कर रहे हैं बाइनरी में 1+1+1, आई एम एडिंग 1+1+1, सो व्हाट विल बी द आंसर, हु विल टेल मी? Anyone? One answer आएगा सर. हाँ तो कैरी कितने आएंगे? One कैरी आएगा सर. Okay, so 1+1 क्या हुआ? Simple 1+1. 0. 1+1 0. सर one कैरी one जीरो. हाँ जी सर. ठीक है गुड. सो 1 carry 1 0, सो देयर इज अनदर 0 and 1. ओके सो यू हैव एडेड 0 and 1, सो आंसर इज 1. सो यू हैव 1 carry. ओके फाइन. नाउ इफ आई से आई एम चेंजिंग 1+1+1+1, नाउ व्हाट विल हैपन? नाउ व्हाट विल हैपन? नाउ मेरे पास चार नंबर हैं जिस और चारों वन हैं और चारों को मुझे ऐड करना है. सो व्हाट विल हैपन नाउ? एनीवन? चलो एनी हाउ, सो इन दिस सिचुएशन देयर आर टू कैरीज, एज यू कैन सी 1+1 is 0, देन कैरी आपका 1 आ गया, देन 0+1 is again 1, इसमें कोई कैरी नहीं आया, देन 1+1 is again 0 with carry 1. So Abhishek, ठीक है आपका आंसर 1 1 0, but there are two carry. ये हमें, हम तो human है, हम समझ रहे हैं, लेकिन microprocessor में दूसरा carry कहाँ जाएगा? Microprocessor में दूसरा carry कहाँ जाएगा? तो उसके लिए ये provision है auxiliary carry का. Now I'm shifting towards the slides. So auxiliary इस काम आता है. Got it? ऑक्सिलरी कैरी किस काम आएगा? तो जो एक्स्ट्रा कैरी आ रहा है ये उसको कैरी करने के काम आता है. तो ऑक्सिलरी कैरी, देन अगेन अनयूज्ड, देन नेक्स्ट इज जीरो. जीरो फ्लैग, अगर रिजल्ट में सारे जीरो हैं, लेट अस से कि हमने 1-1 किया तो आंसर क्या आया? 0. तो रिजल्ट में सब कुछ जीरो आ गया, तो दिस इज, दिस फ्लैग विल गेट अनेबल्ड. सो दिस इज जीरो फ्लैग. नेक्स्ट इज योर साइन फ्लैग. अगर आपका नंबर नेगेटिव आ रहा है रिजल्ट में, 0-1 आप कर रहे हो, तो आंसर विल बी नेगेटिव. सो दिस विल बी द साइन फ्लैग. ठीक है. नेक्स्ट इज ट्रैप. सो दिस इज अ कंट्रोल फ्लैग. इसमें लेट अस से कि हम आगे चल के डिस्कस करेंगे इन डिटेल. फॉर द टाइम बिंग आप इतना समझ लो, एक कंट्रोल फ्लैग है कि कंट्रोल में अगर कोई डेटा जो है इंटरप्ट के साथ हम हैंडल कर रहे हैं, so this flag will enable. फिलहाल के लिए सिर्फ आप इतना समझ लो, trap flag. Next is interrupt, कि अगर आपका interrupt मतलब अगर कोई आता है, there are interrupt, interrupts is a very important, interrupt जो है वो बहुत important है आपके processors में, 8085, 8086 या बड़े processor. You will be surprised to know कि देखने में तो ये word लगता है कि नहीं, it's an interruption, but these are something which you called as the priority, कि अगर कोई इंटरप्ट आ गया मतलब कि कोई सिग्नल आया कि नहीं ये ऑपरेशन आप पहले करो, उसके बाद आप बाकी चीजें करना, मतलब वो ऑपरेशन को रोक देता है. तो दिस इज कॉल्ड एज इंटरप्ट फ्लैग. ठीक है. एंड नेक्स्ट इज डायरेक्शन फ्लैग. अगेन इट्स अ कंट्रोल फ्लैग. तो आपको समझ आ गया, ये तीनों के तीनों एक तरह से कंट्रोल फ्लैग है, बाकी सारे आपके स्टेटस फ्लैग है, जो कहीं ना कहीं आपके रिजल्ट का स्टेटस बता रहे हैं, चाहे वो कैरी है, पैरिटी है, ऑक्सिलरी है, जीरो है, साइन है. ठीक है. एंड द लास्ट वन इज ओवरफ्लो. ठीक है. ओवरफ्लो का मतलब क्या है? आपके पास लेट अस से कि रजिस्टर है 16 बिट का, और आपने देखा ये रजिस्टर 16 बिट का है, तो आप ऐड कर रहे हो नंबर को और आंसर आपका 16 बिट से ज्यादा आ रहा है, तो आप उसको कहाँ स्टोर करोगे? लेकिन एक्चुअल में माइक्रोप्रोसेसर में ऐसा नहीं है. हम 16 बिट के क्या 32 बिट के नंबर भी ऐड कर सकते हैं. वो आगे चल के देखेंगे हम कैसे करते हैं, उसके लिए लॉजिक लगाना पड़ता है. तो उसके बाद भी लेट अस से कि 32 के बाद भी अगर हमारा जो है रिजल्ट एक्सीड कर रहा है, तो उसको हम बोलते हैं ओवरफ्लो. ओके. सो दिस इज कॉल्ड एज द ओवरफ्लो फ्लैग. ठीक है. तो वी हैव डिस्कस्ड द फ्लैग्स इन ब्रीफ. नाउ लेट अस डिस्कस फ्लैग्स इन डिटेल. सो कैरी फ्लैग,
होल्ड्स द कैरी एंड द बोरो, तो जो दोनों में से जो भी रिजल्ट में जो भी आ रहा है, चाहे बोरो आ रहा है चाहे कैरी फ्लैग आ रहा है, तो यहाँ पर स्टेटस आएगा. देन पैरिटी है, वी हैव डिस्कस्ड पैरिटी. अगर जीरो है तो ऑड पैरिटी है, पैरिटी फ्लैग अगर वन है तो इवन पैरिटी है. इसका क्या मतलब हुआ, हु विल टेल मी? ये बात मैंने आपको बता दी कि वहां पर पैरिटी फ्लैग में अगर क्या कहते हैं इवन पैरिटी है तो आपका वन आएगा. तो व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय दिस इवन पैरिटी? हु विल टेल मी? पैरिटी का मतलब क्या होता है? लेट अस से कि आपके पास एक नंबर है 10101, मैं लिख देता हूं, डिजिटल में पढ़ा होगा, लेट अस से 10101. व्हाट इज द पैरिटी ऑफ दिस नंबर? मैंने जो चैट बॉक्स में लिखा है, व्हाट इज द पैरिटी ऑफ दिस नंबर? जीरो. ओके, व्हाई जीरो? व्हाई जीरो? प्लीज ट्राई टू एलैबोरेट. व्हाई जीरो? आपने जीरो कैसे बताया? नंबर ऑफ वंस कितने हैं इसमें? देयर आर इवन नंबर ऑफ वंस. यस, यू आर वेरी राइट, थैंक यू लोकेश. बिकॉज देयर आर इवन नंबर ऑफ वंस, सो पैरिटी मींस कि आपके नंबर ऑफ वंस आंसर में, रिजल्ट में कितने हैं, तो अगर वो इवन है तो इवन पैरिटी है, अगर वो इवन नहीं है तो ऑड पैरिटी है. ओके, फाइन. सो दिस इज हाउ यू कैलकुलेट द पैरिटी. एंड नेक्स्ट इज ऑक्सिलरी फ्लैग या ऑक्सिलरी कैरी, इसको हमने बोला था. So, as I told you and I have given you the example कि किस तरह से auxiliary carry आपका आता है, then zero flag, so it shows the results of the arithmetic or logical operation. अगर zero flag अगर one होगा, जब result zero होगा, मतलब सारे zero आएंगे इसमें. So there is a difference between parity flag and zero flag. I hope you are getting my point. कि zero flag क्या है और parity flag क्या है. Then sign flag holds the sign of the result, arithmetical logical instruction. Then trap flag, मैंने आपको बताया कि control flag है. ये तीनों flag, ट्रैप फ्लैग, इंटरप्ट फ्लैग एंड डायरेक्शन फ्लैग. ठीक है, तो हम इसको डिटेल में डिस्कस तब करेंगे जब हम अपना आगे हम अपना मिनिमम मोड मैक्सिमम मोड डिस्कस करेंगे. सो विल बी डिस्कसिंग ऑल दिस थिंग्स इन डिटेल, तीनों फ्लैग क्योंकि हमारे कंट्रोल फ्लैग है. फिलहाल के लिए मैंने आपको जो बताया था, आप सिर्फ इतना समझ लो, इट्स अ कंट्रोल फ्लैग, इट इनेबल्स द ट्रैपिंग थ्रू ऑन चिप डिबगिंग फीचर. ओके, so next is control flag, another control flag which is interrupt flag. मैंने आपको बताया जब interrupt request आएगी तो ये enable हो जाएगा, interrupt request नहीं होगी तो ये disable रहेगा. then last one is your direction flag and the overflow flag. we have discussed in detail. overflow flag क्या होता है कि आपका result जो है limit से exceed कर जाए तो that is overflow flag. okay, so we have discussed 9 flag in totality. आपको ये 9 flag, total number of flag register R16, जिसमें से there are 7 जो हैं वो unused हैं, जिसमें से last के 4 unused हैं और बीच के 3 unused हैं, उसके अलावा 6 आपके जो हैं status flag हैं और 3 आपके control flag हैं. तो control flag अभी हम detail में discuss नहीं कर रहे, हमने status flag detail में discuss किया है. okay, so flag register का यहाँ पर example दिया हुआ है. let us say कि आपके पास एक number है AL में 7FH and the instruction is, instruction क्या है, add AL comma 1. तो AL comma 1 मतलब क्या है कि आप में, आपको AL में 1 add करना है. तो जैसे ही आप 1 add करोगे तो AL में ही result आ जाएगा 80H. okay, so this will be the status of flag. इस तरह का question आपका numerical जो है exams में आता है कि आपको दो let us say बहुत simple question है ये, कि दो आपको नंबर दिए गए होंगे और उन दोनों नंबर का रिजल्ट आपको निकाल के ये दिखाना होगा कि फ्लैग्स का स्टेटस क्या रहेगा. तो यू कैन सी दिस एग्जांपल, आई विल नॉट स्पीक फॉर जस्ट 30 सेकंड, यू कैन जस्ट गो थ्रू दिस एग्जांपल. जो भी हमने डिस्कस किया है उसकी समरी इस एग्जांपल में है कि आपके पास दो नंबर है 7F और 1, आपने एड किया, रिजल्ट कहाँ जाएगा? एज ए टोल्ड यू कि अगेन एक्यूमुलेटर में ही जाएगा, AL में ही जाएगा. जिस, ठीक है, तो रिजल्ट आ गया वहां पर 80H आफ्टर दिस एडिशन. उसके बाद क्या होना चाहिए, स्टेटस ऑफ डिफरेंट ऑल दीज 6 फ्लैग्स. ओके, सो यू कैन जस्ट हैव अ लुक ऑन दिस.
ओके, यहां तक सभी को समझ आ गया? शैल वी मूव फर्दर, प्लीज से यस और नो. क्या आपको ये क्वेश्चन समझ आया? ओके, थैंक यू मोनिका. सो लेट्स मूव फर्दर. तो ऑलरेडी वी हैव डिस्कस दिस थिंग दैट इज बस इंटरफेस यूनिट. ये पूरा हमने डिस्कस किया है. इसके जो हमने पार्ट्स हैं, जो चार बेसिक पार्ट हैं, वन इज क्यू, 6 बाइट्स का है. आपको बताया मैंने 6 बाइट्स का क्यों है. मैक्सिमम इंस्ट्रक्शन साइज 6 बाइट की होती है, ठीक है. और इसमें क्यू का मतलब क्या है? फर्स्ट इन फर्स्ट आउट. मतलब जो आपने डेटा लेटर से इसमें डाला, तो जो यहाँ पर डेटा है वही सबसे पहले बाहर निकलेगा. तो दैट्स व्हाई इट्स नंबर्ड लाइक 1 2 3 4 5 6. जो लास्ट इन है वो लास्ट आउट होगा, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट होगा, ठीक है. अगेन देयर इज इंस्ट्रक्शन पॉइंटर. आई टोल्ड यू इंस्ट्रक्शन पॉइंटर में क्या होता है. इंस्ट्रक्शन पॉइंटर में आपका होता है द एड्रेस, द बेस एड्रेस ऑफ द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन. ओके, जो हमने कहा था ऑफसेट एड्रेस. ओके, हमारे पास दो तरह के एड्रेस है ना, एक हायर एड्रेस एक लोअर एड्रेस. तो इसमें ऑफसेट एड्रेस आपका रहता है. देन द समिंग ब्लॉक. समिंग ब्लॉक क्या करता है? आपका पूरा एड्रेस कैलकुलेट करता है. ओके, तो पूरा एड्रेस कैसे कैलकुलेट होता है? वो होता है आपका सी एस, डी एस, ई एस या एस एस में से एक, और आई पी, ठीक है. तो इधर इट विल बी सी एस इंटू 10 प्लस आई पी. सो दिस इज हाउ योर द कंप्लीट एड्रेस वॉज कैलकुलेटेड. आई होप यू रिमेंबर दिस थिंग. देन ऑल दीज थिंग्स आर डिटेल, आर इन डिटेल इन दिस स्लाइड. यू कैन जस्ट गो थ्रू देम. वी हैव डिस्कस्ड ऑल दीज थिंग ऑलरेडी. इट इज जस्ट अ रीकैप, क्योंकि हमने आर्किटेक्ट जब हमने स्टडी किया था, ये आर्किटेक्ट की एक्सप्लेनेशन है. एक एक ये एक इस तरह से है जैसे क्वेश्चन जो है उसका एक्सप्लेनेशन है कि अगर आर्किटेक्ट का क्वेश्चन आया है तो आपको कैसे एक्सप्लेन करना है. हमने उस टाइम जब आर्किटेक्ट का डायग्राम हमारे सामने था, ऑल दीज थिंग्स वी हैव डिस्कस्ड. इट इज जस्ट कि अभी वो राइट अप में आ रही है, दैट्स इट. ओके, सो एज आई टोल्ड यू ऑलरेडी कि जो आपका मेमोरी है उसको लेटेस्ट से कि हमने डिवाइड किया हुआ है चार तरह, अलग अलग तरह के सेगमेंट्स में, ठीक है. उसमें हमारे चार अलग अलग तरह के सेगमेंट कौन कौन से हैं? हमने कहा कोड सेगमेंट है, डेटा सेगमेंट है, एक्स्ट्रा सेगमेंट है एंड स्टैक सेगमेंट है. ये चार हमने बात करी थी अभी थोड़ी देर पहले भी हमने बताया था. तो इन चारों का अलग अलग क्या मतलब है? हमने क्या कहा कि हम ऐसा अगर लेटेस्ट से कि मैंने आपको चार अलग अलग तरह के बॉल्स दे दिए, रेड, ग्रीन, येलो, ब्लू, और चारों को एक बॉक्स में डाल के दे दिया, तो इट इज डिफिकल्ट फॉर यू कि क्या कहते हैं आप डेटा अगर आपको सेग्रीगेट करना है और देर आर 1000 बॉल्स तो आपको टाइम लगेगा. लेकिन ऑलरेडी आई हैव गिवन यू 4 बैग्स विच कैरीज 4 डिफरेंट कलर बॉल्स. सो इफ आई से कि हाँ ब्लू बॉल निकाल के लाओ, तो आप ब्लू बैग में से ब्लू बॉल निकाल के ले आओगे जिसमें ब्लू बॉल्स होंगी. तो सिमिलरली द सेम कंसेप्ट अप्लाइज हियर. कि आपने यहाँ पर क्या किया है कि कोड सेगमेंट, मतलब जितनी भी इंस्ट्रक्शंस हैं आपके कोड सेगमेंट में सेव हैं, जितना डेटा आप हैंडल करना चाहते हो वो डेटा सेगमेंट में सेव्ड है. नेक्स्ट इज स्टैक सेगमेंट. ये तीन इंपॉर्टेंट है. आई विल टेल यू कि एक्स्ट्रा सेगमेंट क्या होता है. स्टैक सेगमेंट आपका यहाँ पर सेव्ड है. स्टैक सेगमेंट मतलब ये एक ऐसी मेमोरी है जो क्या बताया था मैंने, स्टैक का मतलब क्या है? इट्स फर्स्ट इन लास्ट आउट. इट्स समथिंग लाइक फर्स्ट इन लास्ट आउट या लास्ट इन फर्स्ट आउट. ओके, तो ये कैसी मेमोरी है स्टैक सेगमेंट. तो देयर आर टू टाइप्स ऑफ, ये सारा मेमोरी का ही सेक्शन है एक तरह से जो मैं बात कर रहा हूँ. ये सारा मेमोरी का ही सेक्शन है. मेमोरी के सेक्शन को हमने चार अलग अलग तरह से बांट दिया कि कोड सारा इधर सेव करेंगे हम, डेटा इधर सेव रहेगा, एक्स्ट्रा सेगमेंट मतलब इसके अलावा, इन तीन के अलावा कुछ एक्स्ट्रा अगर आता है तो विल सेव इट हेयर इन द एक्स्ट्रा सेगमेंट. एंड द लास्ट वन इज स्टैक सेगमेंट जिसमें हमारा मेमोरी कुछ इस तरह से है, विच इज फर्स्ट इन लास्ट आउट. ओके, विल बी स्टडिंग कि ये फर्स्ट इन लास्ट आउट क्यों दिया गया, हाउ इम्पोर्टेंट दिस फर्स्ट इन. जब हम ये प्रोग्रामिंग पार्ट करेंगे तब हम देखेंगे कि कितना इम्पोर्टेंट है ये फर्स्ट इन लास्ट आउट. ओके, सो द साइज ऑफ ईच सेगमेंट इज ऑफ 64 KB. सेगमेंट मे बी लोकेटेड एनीवेयर इन द मेमोरी. ईच ऑफ दिस सेगमेंट कैन बी यूज फॉर अ स्पेसिफिक फंक्शन. कोड मैंने जैसे आपको बताया, कोड सेगमेंट इज यूज फॉर स्टोरिंग द इंस्ट्रक्शन. स्टैक सेगमेंट इज यूज फॉर used as a stack, it is used to store the return addresses, okay? And then the last is the data and the extra segment are used for the data byte. मतलब अगर extra segment, I told you कि इसके अलावा अगर और भी कुछ हमारे पास है तो that thing we can also store in the extra segment. So these the segments are code, data, ठीक है,
stack and extra, the segment is, again, we have discussed this thing, and the segment may be overlapped and non-overlapped. We'll, ये सिर्फ आप फिलहाल ध्यान रख लो कि overlapping and non-overlapping हो सकती है segments की, कि हम उसका purpose क्या है, कि let us say कि हमारे पास data ज्यादा है और instruction कम है, तो we can use that particular space also which is provided for the core segment. So हम overlapping कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते, दोनों ही provision provided है. अगर वो 64 segment complete है अपना, तो हम overlapping कर ही नहीं सकते. But if it is not complete, if there is a space, we can use the overlapping. Okay. So next is segment registers. So we have discussed all these things just now, and this is how we generate the memory address. I hope ये आपको याद होगा कैसे हमने memory address हमने कहा था. The extra जो segment address है आपका into 10 plus आपका offset address, offset value, तो दोनों को add कर देंगे तो एक bit shift हो जाएगा. So answer जो physical address है आपका वो 20 bits का आएगा. Okay, so let's not go into detail. So this is the example. Okay, किस तरह से आपका जो है हम address calculate करते हैं. So if there is a core segment का जो address है, if it is 34BA and जो offset address है that is 8AB4, so how you will calculate, you will multiply this address CS into 10, so this will be the value in value of then CS after multiplying, and then you will add this thing, so the physical address will be this. Just have a look on this example. हमने ये example study किया था जब हमारा दूसरा या